अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करता हूँ जी खैरियत से होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे, मज़ों में होंगे। हाँ दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त मोहम्मद हमाद मलिक वेलकम करता हूँ जी आज की इंटरेस्टिंग सी वीडियो के अंदर। आपका भाई आ चुका है आप लोगों के साथ एक न्यू वीडियो लेकर, एक न्यू जो है कि सिरप लेकर, एक न्यू चीज़ को लेकर, एक नया रिव्यू लेकर हाजिर हुआ है। तो भाई यार आपका भाई मैं जो है ना इतनी मतलब थोड़ी सी आप लोगों के लिए मतलब देखो रिसर्च वगैरह करता हूँ, इतनी एफर्ट करते हैं, तो उसके बाद जाके आप लोगों के लिए वीडियो बनती है कहीं, ठीक है ना। तो आप लोग वीडियो को जो है ना यार थोड़ा सा मतलब सपोर्ट किया करो, वीडियो को लाइक किया करो, शेयर किया करो, ताकि यार मुझे अच्छा लगे, ताकि मुझे बोलूँ यार वाकई में भाई मेरे दोस्त यार जो है कि वो अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं मुझे, ठीक है ना। तो ये सब हम लोग बेसिकली किसके लिए करते हैं, आप लोगों के लिए। तो वीडियो को जो है कि एंड तक देखा करें, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी कर दिया करें, ठीक है। तो आज हम जिस जो है कि सिरप के ऊपर लाइक मेडिकल रिव्यू है आज का हमारा, नॉलेज आपको काफ़ी मिलेगी। तो थोड़ा सा मैं जूम कर दूँ। सबसे पहले तो आपको बता दूँ इस जो है कि दवाई का नाम क्या है। कॉम्फी इंस्टा बेसिकली इस दवाई का नाम है, ठीक है ना। इसका मैं आप लोगों को बताता हूँ कि यूजेज क्या है और किस चीज़ के लिए होती है, ठीक है ना। वो सब कुछ बताता हूँ आप लोगों को। पहले आप लोग बॉटल देख लो। इस तरीके की बॉटल होती है, 120 ml की होती है, मिलीलीटर की होती है, और ये सिरप एक, ठीक है ना। सो ये जो है कि ना मिक्स फ्रूट फ्लेवर के अंदर आती है, आपको देख सकते हो आप लोग यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो यार ये बेसिकली ना मतलब कि काफ़ी ज़्यादा एक लाइक अच्छी सिरप है। अब ये है किस चीज़ के लिए बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर देखो, ये इफेक्टिव रिलीफ इन फ्लैक्चुएशन, इंटिगेशंस एंड कॉलिक, इन तीन बीमारियों के लिए बेसिकली ये है, ठीक है ना। इन तीन चीज़ों के लिए बेसिकली ये जो है कि बनाई गई है कॉम्फी इंस्टा सिरप। तो यहाँ पर देखो शुगर फ्री है, शुगर फ्री मतलब जिनको शुगर है वो लोग भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब शुगर फ्री है ये, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बेसिकली इसका थोड़ा सा इस्तेमाल बताता हूँ खुराक का, कि यार आया इसके अंदर क्या मतलब इसका इस्तेमाल वगैरह, ठीक है ना। तो आपको मैं प्रॉपरली देखो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर करके दिखा रहा हूँ एक चीज़, ठीक है। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर खुराक लिखा हुआ है 2 साल से 6 साल के लिए जो बच्चे हैं ना, मतलब जो 2 से 6 साल के जो बच्चे हैं, तो वो एक चाय का चम्मच 3 से 4 मरतबा रोज़ाना दिन में लेंगे, ठीक है ना। उनके लिए जो मतलब के हैं भाई कितने 4 चम्मच उन लोगों ने लेने, मतलब सॉरी 1 चम्मच लेना है चाय का 3 से 4 मरतबा रोज़ाना, और 2 से 6 साल के बच्चों के लिए बेसिकली ये है। उसके बाद भाई आगे आता है अल्लाह भला करे 6 से 12 साल के लिए। जो 6 से 12 साल के बच्चे हैं वो 2 चाय के चम्मच लेंगे 3 से 4 मरतबा रोज़ाना लेंगे, ठीक है ना, डेली। और बालगों के लिए जो इनसे बड़े हैं, मतलब कि जो 13, 14, 15, 16 टप के ऊपर है, तो वो 2 खाने के चम्मच लेंगे। यहाँ पर फट गई जगह इसलिए मैं क्लियर नज़र नहीं आ रहा, बट 2 खाने के चम्मच लेंगे 3 से 4 मरतबा डेली रोज़ाना। तो ये कॉम्फी इंस्टा बड़ी ज़बरदस्त है बेसिकली, बहुत ज़्यादा आपको जो है ना इंडिकेशन बेसिकली आपको यहाँ पर ये देती है, ठीक है ना। आप देख सकते हो कि जिनको ये इश्यूज होते हैं उनको ये बेसिकली रिलीफ हो जाती है। उसके बाद इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ईच 10 मिलीलीटर कंटेन्स एक्वस एक्सट्रैक्ट्स इक्विपमेंट्स टू प्योडिनियम ग्राइफलिन्स मैथ्रा ऑफ फ्लेशनल्स रोसा डमाशना, मतलब काफ़ी पता नहीं कौन कौन सी ऐसी चीज़ें इसके अंदर मिलाई हुई है, नाउजुबिल्लाह समझ ही कोई नहीं आती इनकी, पता नहीं अल्लाह माफ़ करे कैसी कैसी चीज़ें। तो भाई ये जो है कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और फ्रूट फ्लेवर है, मतलब कड़वी भी नहीं होगी, नॉर्मल होगी बट फ्रूट फ्लेवर मिक्सड है, शुगर फ्री है। सो कॉम्फी इंस्टा अगर आपको ये बेस्ट लगा रिव्यू तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। बाकी आपको नॉर्मल किसी भी जो है ना मेडिकल स्टोर से इजीली मिल जाएगी। ओके हो गया, देख सकते हो आप, ठीक है। तो यार मैं आपका होस्ट दोस्त मोहम्मद हमाद मलिक मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए अपने भाई को इजाज़त एंड टेक केयर से, अल्लाह हाफिज़।